हेलो, मैं हूं सुरेश मुकुंद एंड मेरी तरफ से आप सभी को एक रिक्वेस्ट है। डेमोलिशन क्रू इंडियाज़ गॉट टैलेंट में आज परफॉर्म कर रहा है एंड 8 बजे के बाद उनकी वोटिंग लाइंस ओपन होने वाली है इंडियाज़ गॉट टैलेंट शो में। सो 8 PM टू 12 PM तक उनकी वोटिंग लाइंस ओपन होगी। तो मेरी तरफ से आप सभी को रिक्वेस्ट है, प्लीज़ जितना हो सके उनको सपोर्ट कीजिए, उनको वोट कीजिए। उनको वोट करने के लिए आपको सोनी लिव ऐप पर जाना है एंड एक इंसान 100 वोट्स कर सकता है। सो प्लीज़ जितना हो सके उनको सपोर्ट कीजिए, उनको आगे बढ़ाइए। थैंक यू सो मच।